हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके लिए एक हिंदी स्टोरी लाई हूँ। अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करें आज की कहानी। आज की कहानी का नाम है चिड़िया और बंदर। एक बार एक जंगल में एक बड़ा सा पेड़ था। उस पेड़ पर एक नन्ही सी प्यारी सी चिड़िया रहती थी। ची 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 ची। वो चिड़िया बड़े आराम से रहती थी और हर रोज सुबह जल्दी उठ के दाना चुगने जाती थी और अपने लिए उसे घर बनाना था। तो घर के लिए तिनका और पत्ते, डालियाँ सब लेने जाती थी सुबह सुबह। अब एक बार कहीं से बहुत सारे बंदर आ गए। खी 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 खी। अरे, हमें रहने के लिए जगह चाहिए। हम कहाँ रहे, कौन से पेड़ पर रहे। तभी इन बंदरों ने ये बड़ा सा पेड़ देखा वहां पे और सब नाचने लगे। ये हमें पेड़ मिल गया, रहने को मिल गया। और सब बंदर इस पेड़ के पास जा पहुंचे जहां पर वो चिड़िया रहती थी। अब चिड़िया रोज बंदरों को देखती थी। बंदर सब इधर उधर पूरे दिन यहाँ से वहां से वहां छलांग लगाते रहते थे। एक पेड़ से दूसरे पेड़, दूसरे पेड़ से तीसरे पेड़, ऐसे करके छलांग लगाते और घूमते फिरते रहते थे पूरे दिन। अब एक दिन ये चिड़िया को लगा कि अरे, ये सब बंदर तो पूरे दिन मस्ती करते रहते हैं, उन्हें भी अपना घर बनाना चाहिए जैसे मैं बना रही हूँ। क्योंकि चिड़िया रोज डालियाँ पत्ते लेने जाती थी क्योंकि उसे अपना घर बनाना था। तो एक दिन चिड़िया ने इस बंदरों को भी कहा कि अरे ओ बंदर, आप अपने लिए भी कुछ अपना घर बनाओ। अगर कल को बारिश आ गई तो क्या करोगे। लेकिन बंदर कोई भी सुनने वाले नहीं थे। वो तो बस अपनी मस्ती में यहाँ से वहाँ घूमते रहते थे। फिर रोज चिड़िया रोज उसे बोलती थी, रोज बंदरों को बोलती थी और चली जाती थी। फिर थोड़े दिन बाद चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया था और थोड़े ही दिन में बारिश भी शुरू हो गई। अब बेचारे बंदर, बारिश हो गई, कहाँ जाए, सोचते ही रह गए बेचारे। अरे, अब हम क्या करें, बहुत बारिश हो गई है। अरे, हमें अब तो भीगना ही पड़ेगा। हमारे पास तो कोई घर ही नहीं है, अब भीगना पड़ेगा, क्या करें। सब बंदर परेशान थे बारिश की वजह से। और तभी ये चिड़िया फिर से आई और फिर से उसने सलाह देना शुरू कर दिया बंदरों को। अरे देखा बंदरों, मैंने कहा था ना अपना घर बनाओ। देखो अब बारिश हो गई, देखो भीगना पड़ रहा है आप सबको। तभी ये बंदर गुस्सा हो गए और सब ने मिलके चिड़िया का घोंसला गिरा दिया झाड़ पर से। और बेचारी चिड़िया देखती ही रह गई कि अपना नया नया घोंसला बंदरों ने तोड़ दिया और वो भी भीगने लगी बारिश में। और उसके पास और कोई चारा नहीं था देखने के अलावा, क्योंकि बंदर सभी मूर्ख थे, उन्होंने कभी इसकी सलाह मानी ही नहीं थी। और फिर बाद में चिड़िया को भी पछतावा हुआ कि अरे रे, मैंने क्यों इन लोगों को सलाह दी। ये तो सब मूर्ख बंदर थे, मूर्खों को कभी सलाह नहीं देनी चाहिए। मैंने अपना घोंसला खो दिया, अरे। और चिड़िया वहां से उड़ गई। तो बच्चों, ये कहानी से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें मूर्खों को कभी भी सलाह नहीं देनी चाहिए, हमें अपने काम से काम रखना चाहिए। अगर आपको मेरी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले शुक्रवार। तब तक बाय बाय।